जी फ्रेंड्स, ये आप लोग चेक कर सकते हैं, आपके सामने लॉन्ग कोट फीमेल अवेलेबल फॉर सेल है। बिल्कुल हेल्दी एक्टिव A1 है जी। वीडियो में किसी किस्म की एडिटिंग नहीं है और सिर्फ नॉर्मल कैमरे से वीडियो बनाऊंगा और अपलोड कर दूंगा जी। आप लोग देख सकते हैं, फ़ीमेल बिल्कुल एक्टिव है, A1 है। किसी किस्म की एडिटिंग नहीं है जी वीडियो में। फ्रेंडली फ़ीमेल है, प्रॉपर फैमिली पेट है, प्रॉपर वैक्सीनेटेड है जी।